Hello everyone, I am Shilpi Jain, ACCA, lead mentor for the ACCA qualification at the Wall Street School. जब भी कोई student या उनके parents मेरे से मिलने आते हैं regarding mentorship for the ACCA qualification, एक common question सब पूछते हैं. And yes, ये बहुत ही important question है. Because whenever the students and their parents are investing in a professional qualification like ACCA, getting to know all about the kind of career opportunities that ACCA will bring to the table, along with the kind of placement assistance that we here at the Wall Street School will be able to provide to their, to their son or daughter, is definitely one of the most pivotal questions. तो आज बात करेंगे ऑल अबाउट प्लेसमेंट्स ओनली. सबसे पहले और सबसे इम्पॉर्टेंट, यस, ACCA इज अ ग्लोबली रिकग्नाइज्ड चार्टर्ड सर्टिफाइड अकाउंटिंग क्वालिफिकेशन. तो आपको करियर अपॉर्चुनिटीज सिर्फ इंडिया में ही नहीं, अक्रॉस द ग्लोब ओपन अप होती हैं विद द ACCA क्वालिफिकेशन. Let me very quickly show you the kind of opportunities, the kind of companies that hire ACCAs in India as well as across the globe. Uske baad main aapko dikhaungi that we here at the Wall Street School, what kind of placement assistance do we provide to our students. And this is something which, my friends, has been the USP of the Wall Street School since their inception. तो दोनों ही चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना. लेट मी वेरी क्विकली फर्स्ट शो यू द काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज दैट दिस अकाउंटिंग क्वालिफिकेशन, दैट इज ACCA, गोइंग टू ओपन अप फॉर यू. लेट्स डाइव इनटू गूगल एंड ओपन अप accaglobal.com. सो दिस इज द ग्लोबल वेबसाइट ऑफ ACCA. इस पे आपको क्या करना है, इस पे आपको ACCA के करियर्स पोर्टल पे जाना है. अब दिस इज द ग्लोबल वेबसाइट ऑफ ACCA जो कि सभी कॉन्टिनेंट्स अक्रॉस द वर्ल्ड, बिकॉज ये अकाउंटिंग क्वालिफिकेशन अक्रॉस द वर्ल्ड वैलिड है. दैट इज व्हाई इट इज शोइंग यू, इट इज गिविंग यू द ऑप्शन टू चूज व्हाट यू आर लुकिंग फॉर. तो आप कोई भी कॉन्टिनेंट यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो. अगर कोई स्पेसिफिक लोकेशन पे आपको देखना है, फॉर एग्जाम्पल लेट्स बिगिन विद इंडिया फर्स्ट, कि इंडिया में ACCA करके क्या जॉब मिलेगी. सो दिस इज वॉट इट इज रियल टाइम एज वी आर स्पीकिंग. सो दीज आर ऑल द कंपनीज हु आर हायरिंग फॉर ACCA. यू कैन सी सम बिग, बिग फोर्स आर डेफिनेटली देयर. यू कैन सी सम बिग नेम्स अपार्ट फ्रॉम बिग फोर्स लाइक EY, KPMG, Deloitte. And PwC, they actively hire for ACCAs. Uske alawa, you can see banks like Barclays. I mean, EY has really gone out for opportunities. Then you can see Accenture, you can see AXA. This is just the first page. And aise multiple pages, and all of these were just posted one day ago. So definitely, bahut zyada demand hai ACCAs ki in India. Directly with the kind of services, with the kind of placement opportunities that ACCA is offering. But then, is particular dream job pe land karne ke liye, is it going to be very easy? And most importantly, once you start with this job, how do you want to really start with this job? Aapko as a fresher level pe jana hai in companies pe? Or do you really want to be hired at least one level up with the ACCA integrated program here at the Wall Street School? We make sure that when you walk into that interview with your ACCA qualification in hand, you're not just walking in as a fresher. You are someone who has got at least 1 year of work experience on them. You are someone who has the skill set to be able to crack that interview. So let me show you the pathway that we have devised here for our ACCA integrated students. First things first, जब भी कोई student या कोई उनके parents आके मेरे से inquire करते हैं, मेरे से guidance लेते हैं regarding the ACCA qualification,
द ओनली थिंग दैट आई आस्क देम टू डू इज टू कॉन्सेंट्रेट ओनली ऑन स्टडीज टिल द टाइम योर एटलीस्ट स्किल्स लेवल क्वालिफिकेशन स्किल्स लेवल पेपर्स आर डन दैट इज अप टिल द फर्स्ट 9 पेपर्स ऑफ द ACCA क्वालिफिकेशन. तब तक क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करना है. See, most of these students who are starting with their ACCA journey are either just after their class 12th or are ones who are, you know, probably in the first or second year of their graduation and looking for a professional qualification to upskill themselves. So, objective hamara bada simple hai, that by the time you graduate, you should be done with at least 9 papers of your ACCA. You should have done with our value-adding courses that we provide under our integrated program. That includes your financial modeling course, that includes your basic to advanced Excel, that includes your stock market trading. Ab ye courses karne ke baad hum aapko kuch aur skill set bhi dete hain. Like we will be getting an ATS compliant resume prepared for you. अब ये ATS compliant resume क्या होता है? Basically, जब भी आप किसी top firm में apply करते हो, तो like you, there are thousands and thousands of other people also who apply for jobs in these companies. तो obviously कोई manually बैठ के एक एक दिन करके एक एक you know resume को manually filter नहीं करता है. They have put down a software which is called application tracking system, जो कि आपकी रेज्यूमे के कीवर्ड्स के बेसिस पे आपके यू नो सिलेक्टेड रेज्यूमेस को सिलेक्ट करते हैं. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपके रेज्यूमे में वो स्किल सेट जो कीवर्ड्स चाहिए वो हैं. सो दैट इज समथिंग वी अगेन विल बी हेल्पिंग यू विद अंडर आवर ACCA इंटीग्रेटेड प्रोग्राम. उसके अलावा डू यू नो दैट ऑल ऑफ दीज टॉप कंपनीज लाइक यू नो ऑल द बिग फोर्स एंड द बिग टेन्स ऑफ द वर्ल्ड, अगर वो आपका CV अगर वो आपको एक बार ही इंटरव्यू में रिजेक्ट कर देते हैं, यू कैनॉट अप्लाई फॉर अनदर पोजिशन फॉर एटलीस्ट द नेक्स्ट 6 months. वाई? बिकॉज यू ऑलरेडी बीन रिजेक्टेड वंस. तो बहुत इम्पॉर्टेंट है उस एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी को सीज कर पाना. बहुत इम्पॉर्टेंट है कि जब आप इंटरव्यू में सिलेक्ट हो गए हो, यू गेट सिलेक्टेड फॉर दैट पर्टिकुलर जॉब ऑल्सो. बिकॉज इफ नॉट तो वो पूरा 6 months के लिए एटलीस्ट आपका जो पूरा एक प्रोसेस है वो डिले हो जाता है. सो दैट इज द काइंड ऑफ यू नो असिस्टेंस दैट अगेन वी प्रोवाइड इन टर्म्स ऑफ प्रोवाइडिंग हेल्प इन टर्म्स ऑफ प्रोवाइडिंग असिस्टेंस टूवर्ड्स मॉक इंटरव्यूज प्रिपरेशन. अब ये सब करने के बाद करना क्या है? आई टोल्ड यू कि स्टेप वन है आपका कि आपने पहले सिंपल अपने फर्स्ट 9 पेपर्स ACCA के क्लियर करने हैं. उसके बाद आपको ये वैल्यू एडिंग कोर्सेज जो हम प्रोवाइड करते हैं वो करने हैं, एंड देन वी विल हेल्प यू इन गेटिंग योर सेल्फ प्लेस्ड. अब प्लेसमेंट्स कहाँ मिलेंगी, कैसे मिलेंगी, किस टाइप के जॉब रोल्स में मिलेंगी, मिलेगी कि नहीं मिलेगी, लेट मी अगेन टेक यू टू आवर लाइव प्लेसमेंट्स पोर्टल. बिकॉज वी आर एट द वॉल स्ट्रीट स्कूल, ये पूरा सिस्टम जो प्लेसमेंट्स का है इज कम्प्लीटली ट्रांसपेरेंट. Now very quickly, let's again dive into the website of the Wall Street School. Okay. So we have live placements ka tab here. Aap usko click karein. And this is something which I actually ask all the students and their parents to do. जब तक आप जिस क्वालिफिकेशन में एनरोल कर रहे हो उसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च नहीं करोगे, उसके बारे में थोड़ा सा होमवर्क नहीं करोगे, तो हाउ विल यू नो वॉट टू एक्सपेक्ट आफ्टर गेटिंग इन टू दिस क्वालिफिकेशन. इट इज एन इन्वेस्टमेंट दैट यू आर मेकिंग टूवर्ड्स योर फ्यूचर. सो येस, इट हैज़ टू बी फॉलोड बाई थरो रिसर्च, थरो होमवर्क, एंड यू हैव टू डाइव इन टू द क्वालिफिकेशन विद फुल रिगर, विद फुल हार्ट. और जब ये करोगे आप, दैट इज द काइंड ऑफ यू नो द काइंड ऑफ कमिटमेंट दैट दिस क्वालिफिकेशन इज गोइंग टू रिक्वायर. चलो, द पेज इज ओपन, लेट मी वेरी क्विकली शो इट टू यू. सो दिस इज आवर लाइव प्लेसमेंट्स पेज. अगेन आई एम वेरी क्विकली नेविगेट थ्रू द पेज. सो टुडे एज आई एम रिकॉर्डिंग दिस वीडियो, इट इज द 3rd of September, एंड दिस प्लेसमेंट ऑफ मिस्टर जितेंद्र कुमार वॉज डन ऑन द 21st of August, विच इज ऑब्वियसली समटाइम यू नो
a couple of like 2 weeks back only, and this is done in NoCraft Analytics Private Limited and as a role of valuation analyst. अगेन आप क्या कर सकते हो, ये सभी जॉब पोर्टल जहाँ वो हमने अपने प्लेसमेंट पेज में प्लेसमेंट्स डाल रखी हैं, दीज आर ऑल ट्रांसपेरेंट प्लेसमेंट्स. व्हाई डू आई कॉल देम ट्रांसपेरेंट? बिकॉज आई वांट यू टू गो एंड क्लिक ऑन द लिंक्डइन प्रोफाइल ऑफ एनी ऑफ दीज कैंडिडेट्स एंड रीच आउट टू देम, आस्क देम दैट यू नो डिड यू गेट दिस जॉब वाया द वॉल स्ट्रीट स्कूल और नॉट. सो दैट इज द काइंड ऑफ कमिटमेंट, दैट इज द काइंड ऑफ यू नो you can say that is the kind of confidence that we have in our placements, that yes, you can go and check with just any of these candidates. Sirf latest wale se nahi, randomly kisi bhi page pe jaake kisi bhi student ki profile ko click karo. Yes, you can again go and verify each and every one of these placements. And also sirf verify karne ki baat nahi hai, look at the kind of profiles that these students have gotten into with our integrated program. Look at the kind of roles, look at the kind of companies that have hired them, and then definitely reach out to these candidates also to verify that yes, was it worth it or not. ठीक है, तो आपको क्या करना है, किसी भी पेज पे जाके, किसी भी रैंडम प्रोफाइल पे जाके आप क्लिक कर सकते हो. ऐसे कितने पेजेस हैं वॉल स्ट्रीट स्कूल के पास? ऐसे 75 पेजेस हैं, जिसमें से किसी भी रैंडम पेज पर जाके आप हमारी प्लेसमेंट्स को वेरीफाई कर सकते हो. सो लाइक आई सेड, दैट इज द यू नो द की यूएसपी दैट द वॉल स्ट्रीट स्कूल हैज, दैट यस दे हैव बीन एबल टू प्लेस देयर स्टूडेंट्स, नॉट जस्ट यू नो दिस इज समथिंग व्हिच इज लाइक नॉट जस्ट हैपनिंग नाउ, 2011 से सारी प्लेसमेंट्स का ट्रांसपेरेंट सिस्टम, ट्रांसपेरेंट डेटा हमारी वेबसाइट पे ऑलरेडी अवेलेबल है. सो लाइक आई सेड, दिस इज 2011 का डेटाबेस. प्लीज़ गो एंड रीच आउट टू एनी ऑफ दी स्टूडेंट्स एंड अगेन फील फ्री टू वेरीफाई कि ये प्लेसमेंट आपको वॉल स्ट्रीट स्कूल के थ्रू मिली थी कि कैसे मिली थी. थोड़ी सी पुरानी प्लेसमेंट्स का भी दिखा नहीं रहा, आई एम जस्ट गोना क्विकली ओपन अप बिकॉज ऑब्वियसली दिस इज 2011 आई एम टॉकिंग अबाउट. So again, please go ahead and verify. This is the 75th page I've, you know, quickly jumped onto. Let me just go to the 73rd page for that matter. Obviously, ye students abhi 2011 se to isi job mein nahi honge. They must have, you know, really upskilled and upgraded their profile since then. But haan, aap verify kar sakte ho ki 2011, 12, 13, jis bhi year ke candidate se aap baat kar rahe ho, कि ये जॉब आपको वॉल स्ट्रीट स्कूल के थ्रू मिली थी कि नहीं मिली थी. ओके, अगेन किसी भी प्रोफाइल में जाके लेट्स जस्ट क्विकली चेक. सो दिस इज द काइंड ऑफ कॉन्फिडेंस दैट वी हैव, दिस इज द काइंड ऑफ असिस्टेंस दैट वी आर एबल टू प्रोवाइड टू आवर इंटीग्रेटेड रूट स्कूल्स. अब एक चीज मैं स्टूडेंट्स से और उनके पेरेंट्स को अगेन बड़ी क्लियरली बोलती हूँ कि ये जो मैंने आपको जॉब्स दिखाई हैं, लेट मी जस्ट गो बैक टू देम, ये जो मैंने आपको अपनी प्लेसमेंट्स पेज पे जॉब्स दिखाई हैं, ये जॉब आपको फॉर एवर नहीं करनी है. दिस इज ओनली गोइंग टू बी योर लैडर टू सक्सेस, टू दैट अल्टीमेट ड्रीम जॉब ऑफ द वन विच आई शो टू यू ऑन द ACCA करियर पोर्टल. अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव मेरा वही बिग फोर, वही बिग टेन है. लेकिन येस वॉट आई वॉन्ट कि जब आप उस जगह पे पहुँचो, उस इंटरव्यू के लिए पहुँचो, यू आर समवन हु ऑलरेडी हैज द स्किल सेट, हैज द एक्सपीरियंस ऑन देम. तो जब तक आप, अब क्या कर रहे हो, 9 पेपर कर लिया आपने, हमारे वैल्यू एडिंग कोर्सेज कर लिए, यू हैव गॉट योर सेल्फ प्लेस्ड इन वन ऑफ दीज कंपनीज दैट आई हैव जस्ट शोन यू, अब आपको क्या करना है, जॉब के साथ साथ प्रोफेशनल लेवल के 4 पेपर क्लियर करने हैं, एक एक करके ये एग्जाम्स क्लियर करने हैं. कैसे करेंगे? ऑब्वियसली जॉब करोगे तो फुल टाइम वर्किंग हो गई, यू विल ओनली हैव 1 quarter 1 पेपर करना है, वेरी इजीली डूएबल है, ताकि जब तक आप क्वालिफाई कर जाओ ACCA, विच इज ऑब्वियसली गोइंग टू टेक मिनिमम ऑफ 1 year's टाइम, जो कि आपको 4 पेपर अपने प्रोफेशनल लेवल के करने हैं, तब तक आपके पास क्या है, अब यू ऑलरेडी आर अ ग्रेजुएट,
आपके ACCA कंप्लीट हो गई है, यू ऑलरेडी हैव डन द वैल्यू एडिंग कोर्सेज, फाइनेंशियल मॉडलिंग आपको आता है, बेसिक टू एडवांस एक्सेल आपको आता है, स्टॉक मार्केट की नॉलेज है आपको, और तो और यू हैव बीन अ वर्किंग प्रोफेशनल फॉर एटलीस्ट वन ईयर विद द काइंड ऑफ जॉब दैट यू आर ऑफरिंग. Now, when you're walking into that dream, you know, that interview that you've always dreamt for, you're obviously more equipped, you're obviously more confident, and you're not reaching out as a fresher. So, jo role, jo salary aap expect kar sakte ho, that will be one level up than any fresher who is competing with you for that role as a BCom only. Or maybe even as a BCom plus ACCA से भी ज़्यादा skill set अब आप लेके जा रहे हो उस recruiter के पास. So obviously it's not any rocket science to think and to be, you know, to believe in yourself that yes, you will be able to crack that dream job that you've always dreamt for. Again, I always say to all the students and their parents, कि वेन एवर यू नो वी रीच आउट टू एनी इंटरव्यू, वी रीच आउट फॉर एनी प्लेसमेंट दैट वी आर रियली लुकिंग फॉर, एट द एंड ऑफ द डे इट इज़ यू हु इज़ वर्किंग इन टू दैट केबिन, इट इज़ यू हु इज़ टॉकिंग टू द प्रस्पेक्टिव एम्प्लॉयर. तो जिस कॉन्फिडेंस से आप अपने आप को पोर्ट्रे कर रहे हो, जिस कॉन्फिडेंस से आप सही आंसर्स दे रहे हो, यू नो, हम आपको सिर्फ इक्विप कर सकते हैं, हम आपको मॉक इंटरव्यूज की तैयारी करा सकते हैं, हम आपको स्किल सेट दे सकते हैं, बट अल्टीमेटली तो जॉब आपको ही क्रैक करनी है. अल्टीमेटली तो ऑन द डे ऑफ द इंटरव्यू यू हैव टू बी दैट कॉन्फिडेंट यंग प्रोफेशनल विच द बिग फोर्स इन द बिग टेंस ऑफ द वर्ल्ड वॉन्ट टू हायर. सो गाइज, बिलीव इन योर सेल्फ. अभी से लेके नेक्स्ट 2 to 3 years अपनी स्किल बिल्डिंग पे लगाओ, ताकि जब हम वहाँ तक पहुँचे वेयर वी वॉन्ट टू बी, we are sure that we are able to crack that dream, you know, that dream opportunity which has come across. That's it then. Feel free to reach out to me for any queries regarding your ACCA integrated program, regarding placements, regarding how you're going to, you know, go about your ACCA journey. One-on-one mentorship karti hu main ek ACCA ke student ki yahan par, so that yes, they are able to land themselves in that dream job, so that, you know, we are not just only equipping you with the knowledge that ACCA is giving you, but also with the skill set that you require to become the thorough professional that an ACCA is expected to be. Okay then, thank you very much guys, see you next time. Till then, God bless. Thank you.